نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. متفق عليه. حضرت ابو هريرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سات قسم کے بندے ایسے ہیں کہ ان کو اللہ اپنے سائے میں، یعنی اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا، یوم لا ظل الا ظلہ، جبکہ اس کے سایہ کے علاوہ اور کوئی سایہ نہیں ہوگا. امام عادل، منصف بادشاہ، وشاب نشأ فی عبادت اللہ عز وجل، اور وہ نوجوان جو جوانی کو اللہ کی عبادت میں گزارے، ورجل قلبه معلق بالمساجد، اور وہ انسان جس کا دل مسجدوں کے ساتھ اٹکا ہوا ہو، ورجلان تحابا فی اللہ، اور وہ دو آدمی کہ جن میں آپس میں اللہ کے لیے محبت ہو، اجتماعا علی، اسی کی بنیاد پر وہ جمع ہوتے ہوں، وتفرقا علی، اور اسی پر ان کی جدائی ہوتی ہو، ورجل دعت امرأة، اور وہ آدمی جس کو دعوت دے ایک ایسی عورت، ذات منصب و جمال، کہ جو شرف والی اور حسن والی ہے، یعنی گناہ کی دعوت دے، فقال انی اخاف اللہ، بس وہ کہے کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، ورجل تصدق بصدقہ، اور وہ آدمی کہ جو خرچ کرے، صدقہ دے اللہ کے راستے میں، صدقہ دے، فاخفاها، اور اس کو مخفی یعنی سیکرٹ دے، چھپ کر دے، حتی لا تعلم شماله ما تنفق یمینه، یہاں تک کہ اس کے الٹے ہاتھ کو پتہ نہ چلے کہ دائیں ہاتھ نے کیا دیا، ورجل ذکر اللہ خالیا، اور وہ آدمی جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا، ففاضت عینہ، بس اس کی آنکھیں بہ پڑی یعنی وہ رویا. یہ سات قسم کے بندے ہیں جو وی آئی پی بندے ہیں. قیامت کے دن جب میدان حشر ہوگا اور قیامت کا دن ہوگا اور کوئی اس وقت سایہ نہیں ہوگا اور سورج، حدیث میں آتا ہے کہ یہ اتنا قریب آ جائے گا کہ جتنا ایک میل کا فاصلہ ہوتا ہے، اور اس کی تپش اور اس کی گرمی کی وجہ سے میدان حشر کی جو زمین ہے وہ ایسی سرخ ہو جائے گی جس طرح کی تانبا ہوتا ہے، اور ہر انسان اپنے گناہ کے بقدر پسینہ میں ڈوبا ہوا ہوگا، اور وہ پسینہ اس طریقے سے ہوگا کہ جس طرح سٹیکی انسان کے ساتھ سٹک ہو جاتی ہے، اٹک جاتی ہے، چپک جاتی ہے، تو وہ پسینہ انسان کے ساتھ اسی طرح پلاسٹک کی طرح چپکا ہوا ہوگا، اور جس انسان کے جتنے گناہ ہوں گے تو وہ پسینہ اس کا اتنا زیادہ ہوگا، کسی کا پسینہ ہوگا ٹخنوں تک، کسی کا گھٹنوں تک، کسی کا ناف تک، اور کسی کا پسینہ جو ہے اس کو پورا گھیرے ہوئے ہوگا سر تک. تو ایسے موقع پر صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش اور اللہ کے عرش کا سایہ، پورے میدان حشر میں اس کے علاوہ کوئی اور سایہ نہیں ہوگا. گرمی کا یہ حال ہوگا کہ زمین سرخ ہو جائے گی تانبے کی طرح، سایہ کوئی نہیں ہوگا. ایسے موقع پر ہر انسان اپنی فکر میں پڑا ہوگا اور اس کو ڈر ہوگا کہ خدا جانے میرے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے. اس موقع پر اگر کسی کو اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ مل جائے
तो ये दुनिया और आखिरत की सबसे बड़ी नियामत है उस वक्त के लिहाज से, इससे बड़ी नियामत कोई नहीं हो सकती। और जाहिर है कि जब अल्लाह तबारक व तआला उनको अर्श के साये में जगह देगा मैदान हशर की गर्मी से बचाकर, तो जब अल्लाह तबारक व तआला उनके लिए मैदान हशर की गर्मी को बर्दाश्त नहीं करेगा, तो उनके लिए दोजख की गर्मी कैसे बर्दाश्त करेगा, दोजख की आग की गर्मी कैसे बर्दाश्त करेगा। इसका मतलब ही यही होगा कि ये VIP लोग हैं और अल्लाह तबारक व तआला ने इनको दोजख से महफूज कर दिया। ये सात किस्म के बंदे कौन से हैं? तो उनमें से सबसे पहला नंबर है इमामुन आदिल, मुनसिफ बादशाह, मुनसिफ हुक्मरान, जिसको भी हुकूमत का जो ओहदा मिला हुआ है जिसकी वजह से उसको हाकिम कहा जाए, चाहे वो कमिश्नर हो, डिप्टी कमिश्नर हो, IG हो, चाहे वो फ़ौज का चीफ हो, और चाहे वो हुकूमत का वज़ीर आज़म हो या सदर हो, जो भी उसके पास ओहदा है, या कोई वज़ीर हो, तो जो भी उसके पास ओहदा है जिस ओहदे की निस्बत से उसको हाकिम कहा जाए, चाहे वो काजी हो, जज हो, तो ये तमाम इसमें शामिल हो जाते हैं। अब इनमें से जिसके पास जो ओहदा है, तो वो अगर उस ओहदे को सामने रखते हुए इंसाफ करे, वो अगर अपने उस ओहदे को सामने रखते हुए इंसाफ करे, इसमें हमारे दीनी मदारस के मुहतमिन भी शामिल हैं, हमारी मसाजिद कमेटियां भी शामिल हैं, हमारे ट्रस्टी भी शामिल हैं, ये सब शामिल हैं, हमारा इमाम भी शामिल है, वो भी एक एतबार से हाकिम होता है कि उसकी ज़िम्मेदारी होती है कि आवाम में फैसला करे और इंसाफ के साथ करे। हमारा उस्ताद भी इसमें शामिल है, टीचर भी शामिल है कि वो बच्चों के बारे में ज़िम्मेदार है कि उनको सही तालीम दे और उनकी सही तरबियत करे और उनमें सही फैसले करे। तो खुलासा ये कि एक दर्जे में हर इंसान हाकिम है, शोहर भी शामिल है कि वो बीवी पर हाकिम है, बाप भी शामिल है कि वो बीवी बच्चों पर हाकिम है, बड़ा भाई भी शामिल है कि ये घर में सबसे बड़ा है और ये हाकिम है, तो इस लिहाज से ये सब इसमें शामिल हो सकते हैं। अब इसमें जिम्मेदारी क्या है कि वो इंसाफ के साथ फैसला करे। एक और हदीस है जिसको मिश्कात वगैरह में रिवायत किया गया है, लाबुद्द लिन्नास मिन उरफा वलाकिन अलउरफा फिन्नार, कि लोगों के लिए आरिफ का होना ज़रूरी है लेकिन अक्सर आरिफ दोजख में जाएंगे। आरिफ किसको कहते हैं? आरिफ इलाके का जो चौधरी होता है, मलक होता है, जिसके पास लोग पंचायत और जिरगा लेकर जाते हैं और उससे फैसले कराते हैं, उसको कहा जाता है आरिफ। साथ ये भी कह दिया कि ये ज़रूरी भी है, लेकिन ये भी कह दिया कि इनमें से अक्सर दोजखी होंगे। क्यों? इसलिए कि इमामुन आदिल, इसमें इंसाफ शर्त है, इंसाफ के साथ फैसला करना शर्त है। अगर किसी आलिम को लोगों ने पंचायत में अपना बड़ा बना दिया और उसका झुकाव अगर किसी एक तरफ हो गया, अपनी पार्टी होने की वजह से, या अपने रिश्तेदार होने की वजह से, या रिश्वत की वजह से, किसी भी वजह से, या ओहदे की वजह से, या डर की वजह से, और उसने इंसाफ से फैसला नहीं किया, तो वो भी इसके खिलाफ है। इमामुन आदिल, मुनसिफ बादशाह। और ये इंसाफ इतना आसान नहीं है जितना कहा जाता है, इतना ज़्यादा आसान नहीं, इसलिए इस पर सबसे बड़ा इनाम दिया जा रहा है। क़ुरान में अल्लाह फरमाते हैं कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़वामीन बिलक़िस्त शुहदा लिल्लाह वलो अला अनफुसिकुम अविल वालिदैन वल अक़रबीन, कि ए ईमान वालों, अगर तुम्हें गवाह बनना पड़े तो वहाँ पर भी इंसान से इंसाफ से काम लो, चाहे वो गवाही तुम्हारे माँ बाप के ख़िलाफ़ क्यों ना हो, तुम्हारे अपने नफ्स के ख़िलाफ़ क्यों ना हो, तुम्हारे रिश्तेदारों के ख़िलाफ़ क्यों ना हो। और ये मसला मुश्किल होता है। हज़रत मुफ्ती इलाही बख्श कांदेलवी रहमतुल्लाह या मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन कांदेलवी रहमतुल्लाह, इन दो बुज़ुर्गों में से किसी एक का वाक़िया है कि हिंदुस्तान में एक ज़मीन थी और उस ज़मीन पर हिंदुओं का झगड़ा हुआ मुसलमानों के साथ। मुसलमानों ने कहा कि ये ज़मीन हमारी है, और हिंदुओं ने कहा कि ये ज़मीन हमारी है। और उस ज़माने में वहाँ पर अंग्रेज़ की हुकूमत थी, तो अंग्रेज़ जज के पास मसला चला गया कोर्ट में, तो अंग्रेज़ जज ने हिंदुओं से कहा कि तुम्हारा कोई विटनेस, कोई गवाह है? उन्होंने कहा कि एक शख्स है, वो जो गवाही देगा हमें मंजूर होगी। कहा कौन? तो इन दो बुज़ुर्गों में से एक का नाम लिया, गालिबन मुफ्ती इलाही बख्श रहमतुल्लाह है या मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन साहब रहमतुल्लाह, ये दोनों बुज़ुर्ग थे और बहुत पाए के बुज़ुर्ग थे।
तो इनमें से एक बुजुर्ग का नाम लिया कि वो अगर गवाही दे, वो विटनेस बन जाए, तो वो जिस तरह की गवाही देगा तो हमें मंजूर है, हमारा गवाह वो है। हिंदुओं ने ये कहा और झगड़ा इस बार बढ़ता कि मुसलमानों ने कहा कि हम इस पर मस्जिद बनाएंगे और हिंदुओं ने कहा कि हम मंदिर बनाएंगे। झगड़ा भी अजीब। तो जज ने उनको बुलाया, बुजुर्ग को बुलाया और कहा कि ये ज़मीन है, इस पर मुसलमानों का और हिंदुओं का झगड़ा है, और हिंदू कहते हैं कि आप इसमें गवाही दें, आप क्या गवाही देते हैं। तो उन्होंने कहा कि मेरी गवाही ये है कि ये ज़मीन हिंदुओं की है, मुसलमानों की नहीं। ओहो, अब जब ये कह दिया तो हमारी मुसलमान कौम, तो आपको पता है ना जिस तरह की आजकल सोशल मीडिया पर जिसके खिलाफ हो जाती है तो उसको वो अलिफ से लेकर जेड तक जो गालियाँ इनको याद होती हैं वो सारी देती देती रहती है। तो अब वही मामला हुआ, अब मुसलमानों ने उनको ताने देने शुरू कर दिए, उनको गालियाँ देने शुरू कर दी, उनको लानत मलामत शुरू कर दी कि तुमने हमें रसवा कर दिया, तुमने मंदिर के लिए गवाही दी, ये किया वो किया। उन्होंने मुख्तसर कह दिया कि जो सच है वो सच है, जो हक है वो हक है। उन्होंने तो ये किया और मुसलमानों ने उनका जो इस्तकबाल करना था गालियों की सूरत में वो कर दिया। लेकिन उनकी इस सच्ची गवाही का असर उन हिंदुओं पर ये पड़ा कि वो सब के सब मुसलमान हो गए और वहाँ पर हिंदुओं ने मस्जिद बनवा दी। फिर तो ये है इमामुन आदिल। तो ये इतना आसान नहीं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में एक यहूदी ने मुकदमा दायर किया जबकि वो खलीफा थे और मुसलमानों के अमीर उम्मीनीन थे, और काजी शुरह रहमहुल्लाह, ये काजी शुरह हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने से काजी हैं और ताबिई हैं, ये सहाबी नहीं, लेकिन इलम में इनका बहुत ऊंचा मकाम है। तो कूफा में काजी वही थे। उनके दरबार में, उनकी अदालत में मुकदमा आया। यहूदी ने कहा कि इन्होंने मेरी तलवार ली है। जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु आए तो काजी शुरह ने कहा कि आप अमीरुल मोमिनीन हैं, वो सब अपनी जगह, लेकिन इस वक्त आप एक मुलज़िम की हैसियत में और एक मुद्दई की हैसियत में यहाँ पर दरबार में आ रहे हैं, आपका वो इकराम नहीं होगा जो अमीर उमिनीन का होता है, आपको इस दावा करने वाले यहूदी के साथ कटहरे में बराबर खड़ा होना पड़ेगा। ज़माने का अमीर उमिनीन, और उसको उसका अपना काजी ही कह रहा है कि आपको इनके साथ बराबर खड़ा होना पड़ेगा। अच्छा, जब खड़े हो गए तो कहा कि इस यहूदी का दावा ये है कि ये तलवार इसकी है, आपके पास कोई गवाह? तो कहने लगे मेरा बेटा हसन मेरी इस बात का गवाह है। तो काजी शुरह ने फरमाया कि बेटे की गवाही बाप के हक़ में कबूल नहीं होती, लिहाजा ये तलवार यहूदी को दी जाती है। यहूदी है बज़ाहिर दुनिया में, अगर मुसलमानों का कोई सबसे ख़तरनाक दुश्मन है तो वो यहूदी और मुशरिक है जिसका कुरान इतराफ़ कर रहा है, और वो यहूदी मुकदमा लेकर आया है ज़माने के बादशाह के ख़िलाफ़ और मुसलमानों के काजी के पास, और मुसलमानों का काजी ज़माने का बादशाह अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु उन चार सहाबा में से एक हैं जिनके बारे में हदीस में आता है कि इन जन्नत तश्ताक़ु इला सलास, उन तीन सहाबा में से एक हैं जिनके बारे में हदीस में आता है कि जन्नत को शौक़ है कि ये कब मेरे अंदर आएंगे, जन्नत को शौक़ है, इंतज़ार है, इश्तियाक़ है कि ये कब मेरे अंदर आएंगे। और फरमाया कि आदि मिन्हुम, उनमें से एक हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु है, फातह खैबर हैं और बदरी सहाबी हैं और हुदैबिया में शामिल होने वाले और सुलह हुदैबिया के वो बेयात रिजवान में शामिल होने वाले सहाबी हैं, और खुदा जाने इनकी क्या क्या फजीलतें हैं, मुहाजरीन अव्वलीन में से हैं, बचपन से मुसलमान हुए, 10 साल की उम्र में इस्लाम कबूल किया है, बहुत ज़्यादा फजीलतें हैं इनकी। लेकिन वहाँ पर काजी शुरह जो हैं वो कहते हैं कि ऐसा नहीं, आपके बेटे की गवाही आपके हक़ में कबूल नहीं, और लिहाजा ये तलवार यहूदी को दी जाती है इससे कि आपके पास गवाह पूरे नहीं। यहूदी ये तमाशा देख रहा था। उसने जब ये इंसाफ देखा तो उसने फौरन कलमा पढ़ा, वो मुसलमान हो गया और कहा कि मैं तुम्हारे इस्लाम का इम्तिहान ले रहा था। तो ये है इमामुन आदिल। अब खुद सोचें कि ज़माने के ख़िलाफ़
यहाँ पर तो अगर अल्लाह माफ़ करे, अगर किसी औरत को पुलिस रोकती है तो कहती है मैं कर्नल की बीवी हूँ, ये हालत है हमारी, तो हम क्या इंसाफ करेंगे और क्या वो करेंगे। और लोगों को क्या आदल का निज़ाम कायम करेंगे जबकि हमारे अपने हालात ये होते हैं, तो धमकियाँ हम इस तरह की देते हैं। तो ये है इमामुन आदिल, कहना बड़ा आसान है, इस पर अमल करना इतना आसान नहीं। गालिबन सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी या महमूद गजनवी, अब मुझे नाम में शक है कि इनमें से कौन से बादशाह का नाम है। उनके पास एक आदमी शिकायत लेकर आया और आकर कहा कि बादशाह सलामत, मेरे घर में आपके दरबारियों में से एक दरबारी आता है और वो रात को मेरी बीवी के साथ मुकाबला करता है और मैं कमज़ोर आदमी हूँ, मेरा उस पर बस नहीं चलता, मैं क्या करूँ। अजीब बात है। बादशाह ने कहा कि इस दफ़ा जब आ जाए आपने मुझे बुलाना है, आपने मुझे फ़ौरन इत्तला करनी और मैं आऊँगा। तो जब वो उस दफ़ा वो आदमी 3 दिन के बाद आया, कितने दिन के बाद? 3 दिन के बाद। भाई तारशाह कितने दिन के बाद? 3 दिन के बाद। अच्छा, 3 दिन के बाद जब वो आदमी आया रात के वक्त में, और इस आदमी ने जल्दी से जाकर बादशाह को इत्तला कर दी, तो बादशाह अपनी तलवार लेकर आया और आकर उस आदमी को कत्ल कर दिया और फिर इस घर के मालिक से कहा कि आपके पास कोई खाना, कोई रोटी वगैरह है? उसने कहा मैं तो गरीब आदमी हूँ, तो 1 दिन या 2 दिन की पुरानी रोटी की टुकड़ी, रोटी के टुकड़े हैं बोसीदा। तो बादशाह ने कहा कि उसी को पानी में भिगो कर मुझे दे देना। उसने बादशाह ने रोटी खा ली और फिर उसके बाद बादशाह ने कहा कि जिस दिन से तुमने मुझे शिकायत की थी उस दिन से मैंने खाना नहीं खाया, मैं 3 दिन से भूखा हूँ और आज मैं अपने बेटे को कत्ल करने के लिए आया था, लेकिन शुक्र है कि मेरा बेटा इसमें मुलव्वस नहीं है, इसलिए कि बादशाह हूँ कि बेटों का दिमाग ख़राब हो जाता है। तो आज जो मैं आया था कत्ल करने की नीयत से, वो अपने बेटे को कत्ल करने की नीयत से आया था कि शायद मेरे बेटे का दिमाग ख़राब हुआ हो और उसने ये बदमाशियाँ शुरू की हों, तो मैं अपने हाथ से उसको कत्ल कर दूँ। ये है इमामुन आदिल। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में एक दफ़ा उनके बेटे की शिकायत आई कि उन्होंने शराब पी है, बेटे की शिकायत आई कि उसने शराब पी है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने जल्लाद को बुलाया और कहा कि इसको कोड़े लगाओ। तो जिस रफ्तार से कोड़े लगाए जाते हैं, जितनी ज़ोर से, तो उस जल्लाद ने उससे आहिस्ता कोड़े लगाए, इतनी ज़ोर से नहीं लगाए। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि तुमने खयानत की, और वो कोड़ा लेकर अपने हाथ से उसको दोबारा कोड़े लगाए और वो ताबने लाकर फौत हो गया, अपना बेटा उनका फौत हो गया कोड़े खाकर। फिर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी जाके उससे चिमट गए और कहा कि ये अल्लाह का हुक्म था, ये ज़रूरी था कि मैं तुम पर नाफिस करता, लेकिन बहरहाल बहसियत बाप होने के मुझे तुमसे मोहब्बत और ताल्लुक़ है। तो अपने बाप के कोड़े खाकर जो फौत हो जाता है शराब की हद की वजह से, तो उसके ज़माने में फिर इंसाफ कैसे नहीं होगा। इमामुल आदिल, ये है आदिल का निज़ाम, यही चीज़ चाहिए। तो लिहाजा हम में से जिस आदमी को अल्लाह ने जो ओहदे भी दिया है वो फ़र्क न करे। उमूमन माँ बाप जो हैं वो पहला फ़र्क करते हैं बच्चों और बच्चियों में, ये गलत है, बच्चों को तरजीह देते हैं बच्चियों को नहीं देते। हालांकि बच्चियों की वजह से घर में जितनी रहमतें और बरकतें आती हैं, अगर उसके तमाम के तमाम बच्चे होते तो एक बच्ची की वजह से उसको जो रहमतें और बरकतें नसीब होती हैं वो उन तमाम बच्चों की सूरत में नहीं होती। बच्चियां तो अल्लाह का नूर हैं, अल्लाह की रहमत हैं, ये तो बरकतों के नुजूल का ज़रिया है, अल्लाह की रहमतों और शफ़क़तों और मेहरबानियों के नाजिल होने का ज़रिया है। पहला फ़र्क ये होता है कि बच्चों और बच्चियों में फ़र्क करते हैं। दूसरा फ़र्क ये करते हैं कि जो बच्चा उनको ज़्यादा पैसे दे तो उसको ज़्यादा मुकर्रब रखते हैं, और जो बच्चा कम पैसे दे या न दे तो उसको दूर रखते हैं, हालांकि उसकी अपनी मजबूरियाँ होती हैं, या तो उसकी मजबूरी बीमारी की वजह से होती है या उसकी मजबूरी इस वजह से होती है कि उसकी तनख्वाह इतनी ज़्यादा नहीं है, या मजबूरी ये होती है कि उसकी फैमिली बड़ी है,
लेकिन माँ बाप को ये चीज़ नज़र नहीं आती। वो सारे माँ बाप इस तरह नहीं, लेकिन इस तरह के माँ बाप की कमी भी नहीं। तो इस वजह से फिर वो बच्चों में फ़र्क रखते हैं, अच्छे खानों में, अच्छे रिहाइश में, अच्छे कपड़ों में। तो ये अल्लाह के यहाँ जुर्म है, ये इमामुल आदिल का मनसब नहीं है, ये उसके ख़िलाफ़ है। इसके अलावा इस वजह से भी फ़र्क रखते हैं कि एक बच्चा जो है वो नस्बतन ज़्यादा ताकतवर है, ज़्यादा कवी है, उससे उनको ज़्यादा उम्मीदें हैं। दूसरा बदन के लिहाज से कमज़ोर है या अक़ल के लिहाज से कमज़ोर है, तो उससे उनको वो उम्मीदें नहीं। इस तरह इस एतबार से भी फ़र्क रखते हैं कि एक बच्चा दिमागी लिहाज से सेहतमंद है, दूसरा बच्चा दिमागी लिहाज से माजूर है, पागल है, मेंटल है। इस एतबार से भी फ़र्क रखते हैं कि एक बच्चा सेहत के लिहाज से सही है और दूसरा सेहत के लिहाज से डिसेबल है, वो या पैरों से माजूर है या हाथों से माजूर है या ज़ुबान से माजूर है वगैरह। तो फिर फ़र्क रखते हैं, जो सही है उससे ज़्यादा मोहब्बत रखते हैं, उसको ज़्यादा करीब रखते हैं, उसको ज़्यादा चीज़ें देते हैं और उसको तरजीह देते हैं, ये हराम है, ये जायज़ नहीं है। अगर कोई बच्चा नाफरमान हो जाए तो बच्चे के माँ बाप कह देते हैं कि हमने उसको आग कर दिया, और आग करने का मतलब ये कि हमारी मीरास में से इसको हिस्सा न दिया जाए। इस तरह करना भी हराम है, आप उसको इस वजह से मीरास से महरूम नहीं कर सकते। ठीक है, जो उसका अपना जुर्म है, इसका मामला उसका अल्लाह के साथ है, और अल्लाह उसके साथ सख्त मामला करेगा कि जब माँ बाप उससे नाराज़ हों ये नाफरमानी की वजह से। लेकिन मीरास से महरूम करना, ये इख्तियार अल्लाह ने माँ बाप को नहीं दिया कि इस तरीके से उसको मीरास से महरूम नहीं कर सकते। ये तमाम चीज़ें हैं, तो ये सब इमामुल आदिल उनके ज़िम्मे में आती हैं। इसी तरह उस्ताद के लिए फ़र्क रखना कि अगर एक बच्चा, एक शागिर्द ऐसा है कि वो उसको जो है वो गिफ्ट ला कर देता है, या वो मालदार घराने का बच्चा है, या उससे उसको बड़ी उम्मीदें हैं, या उससे उसको लालच है, उस बच्चे को ज़्यादा मुकर्रब रखता है, और जो बच्चा इस तरह नहीं है उस पर उसकी इतनी तवज्जो नहीं होती वगैरह वगैरह, या पीर को फ़र्क रखना, या आलिम और इमाम को इस वजह से फ़र्क रखना, तो ये तमाम की तमाम इमामुल आदिल के मनसब के ख़िलाफ़ हैं। तो ये ज़रूरी है कि ये आदल का निज़ाम जो है वो हर शोबे में, जिस इंसान को अल्लाह ने जिस मनसब पर बिठाया है उस मनसब पर रहते हुए वो आदत का निज़ाम नाफिज करे, ताकि उसको क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श के साए में जगह मिल जाए। अल्लाह अमल की तौफीक अदा फरमाए।